हेलो दोस्तों, अभी मौसम विभाग की तरफ से राजस्थान को लेकर एक रेड अलर्ट आई अलर्ट जारी किया गया। राजस्थान के इन जिलों में अगले 24 घंटों के दौरान जो है ना भारी बारिश होने की संभावना। तो आप वीडियो को पूरा जरूर देखना दोस्तों। लगभग जो है राजस्थान के सभी जिलों की मौसम की जानकारी बताऊंगा कि राजस्थान में कैसा मौसम रहेगा और कहाँ पर बारिश होगी और कहाँ पर नहीं, इसलिए आप वीडियो को पूरा जरूर देखना। वही दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए। और दोस्तों, हमें नीचे कमेंट करके बताइए कि आप राजस्थान के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप राजस्थान में कहाँ पर रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताना। तो इस वीडियो में हम जानेंगे दोस्तों अजमेर, अलवर, बांसवाड़ा, बारा, बाड़मेर, भीलवाड़ा, बीकानेर, भरतपुर, बूंदी, चित्तौड़गढ़, चूरू, दौसा, धौलपुर, डूंगरपुर, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, जयपुर, जैसलमेर, जालोर, झालावाड़, झुंझुनू, जोधपुर, करौली, कोटा, नागौर, पाली, प्रतापगढ़, राजसमंद, सवाई माधोपुर, सीकर, सिरोही, टोंक और उदयपुर, यानी कि लगभग 33 जिलों की मौसम की जानकारी बताऊंगा। तो आप वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो दोस्तों, आपको बता दूं, अभी भी मिली मौसम की जानकारी के मुताबिक राजस्थान के कई जिलों में जो है अगले 24 से 48 घंटों के दौरान भारी से भारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। और बताया जा रहा है कि दोस्तों राजस्थान के कई जिलों में जो है थोड़ी बहुत बारिश और कई जगहों पर अच्छी बारिश होने की वजह से काफी ज्यादा मौसम जो है गर्म से सीधा ठंडा होने लग गया। और राजस्थान में मौसम का मिजाज अब पूरी तरह से बदला हुआ दिखाई दे रहा है। राजस्थान में अभी कई जगहों पर ऐसी भी है जहां पर अभी भी काफी ज्यादा ठंड बरकरार है। वहीं इस बदलते मौसम की वजह से कई जगहों पर जो है भारी से भारी जो है ठंड देखने को मिल रहा है और कई जगहों पर गर्मी भी काफी ज्यादा देखने को मिल रही है। माउंट आबू में रात के तापमान में काफी ज्यादा जगहों पर डिग्री जो है तापमान रिकॉर्ड किया गया कई डिग्री के आसपास। और बताया जा रहा है कि दोस्तों बाड़मेर, जैसलमेर, फलोदी सहित अन्य जगहों पर जो है ना काफी ज्यादा तापमान में गिरावट दर्ज करने जा रही है। और बताया जा रहा है कि दोस्तों माउंट आबू में 3.6 रात के समय और साथ में पारा जो है जयपुर का 14.2, भीलवाड़ा में 8 के डिग्री करीब और साथ में 11.8 भी वनस्थली में, और चित्तौड़गढ़ में 9.4, डबोक में 9.5, पाली में 11.6, करौली में 12.6, धौलपुर में 11.3, भरतपुर में 14.7, चूरू का 8.7 और श्रीगंगानगर का 10 डिग्री सेल्सियस, सीकर का 11.5। और साथ में बताया जा रहा है कि कई जगहों पर अधिक जो है ठंड देखने को मिल सकती है। फलोदी में 34.8, भरतपुर में 29.6, भीलवाड़ा में 30.1, चित्तौड़गढ़ में 31.4 और जैसलमेर में 32 डिग्री सेल्सियस और बाड़मेर में 33.9 डिग्री सेल्सियस और जयपुर का जो है 29.6 डिग्री सेल्सियस जो है तापमान कई जगहों पर दर्ज किया गया। और बताया जा रहा है कि दोस्तों पिछले कई दिनों से जो है पूरे के पूरे राजस्थान में जो है काफी ज्यादा मौसम में बदलाव रहा। कहीं पर धूप काफी हो गई तो कहीं आपको बता दूं बारिश और ओले भी देखने को मिले और कई जगहों पर सर्दी काफी ज्यादा देखने को मिली और हवाओं ने जो लोगों का जीना काफी ज्यादा जगहों पर जो है काफी तकलीफ के साथ जीना मुश्किल कर दिया। और बताया जा रहा है कि कई राज्यों में अलग अलग अंदाज में जो है मौसम का बदलाव देखने को मिलेगा। राजस्थान में मौसम में की बात करें तो यहाँ पर जो है कहीं कहीं पर मौसम में सामान्य तो कहीं पर सर्दी है। राजस्थान के माउंट आबू में सर्दी का असर फिर बढ़ रहा हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं बिहार का भी जो है भागलपुर और जिला लगातार जो है काफी ज्यादा जगहों पर राजस्थान के दूसरे स्थान पर रिकॉर्ड किया जा रहा है सबसे गर्म स्थानों पर। और राजस्थान का काफी ज्यादा जगहों पर जो है माउंट आबू में सर्दी बढ़ रही है। और बताया जा रहा है कि दोस्तों कई जगहों पर जो है ठंड और कई जगहों पर बारिश होने वाली है। अगले 24 से 48 घंटों के दौरान राजस्थान के कई जगहों पर भारी मौसम में हमें बदलाव देखने को मिलने वाला है। राजस्थान में दोस्तों तेज धूप के साथ जो है कई जगहों पर काफी मौसम बदला है। लेकिन आपको बता दूं अगले 24 से 48 घंटों के दौरान भी जो है राजस्थान के कई जिलों में जो है भारी से भारी ठंड का प्रकोप और बारिश भी होने के अनुमान जो है काफी हमें देखने को मिल सकता है। 12 में दोस्तों रात के समय 15 के करीब और कई जगहों पर जो है काफी ज्यादा ठंड पड़ी है। और चूरू की बात करें तो यहाँ पर भी भारी ठंड का प्रकोप देखने को मिल रहा है। और बताया जा रहा है कि अजमेर में जो है काफी ज्यादा जगहों पर साफ मौसम रहेगा। अलवर में धूप देखने को मिलेगी और कई जगहों पर बादल छाए रहेंगे। उदयपुर में भी काफी ज्यादा धूप रहेगी। करौली में धूप का आना जाना रहेगा। और दोस्तों बताया जा रहा है कि करौली में काफी ज्यादा बादलों का आवाजाही काफी ज्यादा देखने को मिलेगी। कोटा में बादल काफी छाए रहेंगे। श्रीगंगानगर में भी बादल काफी ज्यादा छाए रहेंगे। गंगापुर सिटी में भी बादल और ठंड देखने को मिलेगी। जयपुर में भी बादल और जो है कई जगहों पर गर्मी ठंड देखने को मिलेगी। और जोधपुर में काफी ज्यादा मौसम साफ रहेगा। झुंझुनू में बादलों की आवाजाही काफी ज्यादा रहेगी और ठंड जो है काफी ज्यादा देखने को मिलेगी। पाली में भी जो है ठंड काफी ज्यादा देखने को मिलेगी। यहाँ पर भी बादल भारी छाए रहेंगे। और फतेहपुर में भी दोस्तों बादल काफी ज्यादा छाए रहेंगे। बांसवाड़ा में भी बादल काफी ज्यादा छाए रहेंगे। बाड़मेर में मौसम एकदम साफ रहेगा। बारा में जो है काफी ज्यादा जगहों पर बादल छाए रहेंगे। और बीकानेर में और भरतपुर में भी बादलों की आवाजाही काफी ज्यादा देखने को मिलेगी। भीलवाड़ा में भी बादल काफी ज्यादा छाए रहेंगे। हनुमानगढ़ और हिंडौन में भी बादलों की आवाजाही काफी ज्यादा अधिक हमें देखने को मिल सकती है अगले 24 से 48 घंटों के दौरान। वही दोस्तों भारतीय मौसम विभाग की माने तो बाड़मेर, दौसा, पाली और जैसलमेर और उदयपुर के साथ साथ आपको बता दूं नागौर में काफी ज्यादा जगहों पर अगले 24 से 48 घंटों के दौरान बादलों की आवाजाही जो है अधिक से अधिक हमें देखने को मिल सकती है। आप कहां पर रहते हैं दोस्तों, हमें कमेंट करके जरूर बताना। अधिक असर कायम रहेगा लेकिन तापमान के जमाव बिंदु तक पहुंचने व शीतलहर जैसी स्थिति भी देखने को मिल सकती है। वही दोस्तों आपको बता दूं अगले 24 से 48 घंटों के दौरान सर्दी और ठिठुरन जारी रहेगा और राजस्थान में जो है कई जगहों पर भारी ठंड का प्रकोप रहेगा। आमतौर पर दोस्तों ये महीने जो है काफी ज्यादा जो है सर्दी बरकरार रहती है, लेकिन इस बार काफी ठीक ठाक जो है बारिश भी देखने को मिली है। और बताया जा रहा है कि राजस्थान में काफी ज्यादा जगहों पर अगले 24 से 48 घंटों के दौरान भारी ठंड का प्रकोप भी हमें देखने को मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, पश्चिम विक्षोभ का असर जो है कई जगहों पर देखने को मिल रहा है। और बताया जा रहा है कि जयपुर सहित राजस्थान के विभिन्न भागों में देखने को मिलने वाला इसका असर और कोहरा छाया रहेगा कहीं पर, तो कहीं पर बारिश के रिकॉर्ड भी हो सकते हैं। मौसम विभाग के मिली जानकारी के मुताबिक अगले 24 से 48 घंटों के दौरान राजस्थान के कई जगहों पर जो है गरज चमक के साथ थोड़ी बहुत बारिश भी देखने को हमें मिल सकती है। वही दोस्तों आपको बता दूं राजस्थान के अजमेर, जयपुर, पिलानी, सीकर, कोटा, जैसलमेर और माउंट आबू, चूरू, फतेहपुर में जो है काफी ज्यादा ठंडा मौसम देखा गया। और जयपुर में जो है कई जगहों पर जो है तेज हवाएं भी चलने के अनुमान जताए जा रहे हैं अगले 24 से 48 घंटों के दौरान। वही दोस्तों आपको बता दूं माउंट आबू में काफी ज्यादा मौसम बदलेगा। राजस्थान राजधानी जो है जयपुर सहित अधिकांश भागों में बादल छाए रहने और
मौसम का मिजाज पूरी तरह से बदल गया है और बताया जा रहा है कि कई जगहों पर घना कोहरा देखने को मिलेगा। मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक अलवर, भरतपुर, झुंझुनू, सीकर, चूरू, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर और टोंक में घना कोहरा छाया रहेगा। बरसात भी हो सकती है। इतना ही नहीं, अगले सप्ताह तक एक बार फिर से कड़ाके की सर्दी का दौर भी शुरू हो सकता है, जिससे तापमान में काफी ज्यादा गिरावट आएगी और पश्चिमी विक्षोभ का असर कम हो गया है। ऐसे में हल्के बादल भी छाए रह सकते हैं। राजधानी जयपुर में भी जो है कई जगहों पर बादल छाए रहे, जिससे तापमान में तकरीबन 3 डिग्री कमी रिकॉर्ड की गई। वहीं जोबनेर का भी तापमान जो है काफी ज्यादा नीचे गिरा है और 5.6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। आबू में भी कई जगहों पर पारा नीचे गिरा और जयपुर सहित अधिकांश शहरों में दिन के तापमान में गिरावट दर्ज की गई। वहीं दोस्तों आपको बता दूं, राजस्थान में अगले 24 से 48 घंटों के दौरान भारी से भारी हमें जो है ठंड का असर और भी ज्यादा देखने को मिल सकता है। और बताया जा रहा है कि राजस्थान में जो है अगले 24 से 48 घंटों के दौरान सीकर के फतेहपुर में तेज ठंडी हवाएं चलेगी। वही दोस्तों जयपुर का तापमान 13 डिग्री तक नीचे दर्ज किया जा रहा था। गलन भरी सर्दी और जयपुर और संभाग के आसपास के इलाकों में बादल छाए रहेंगे तथा अगले 2 से 3 दिनों के दौरान कई जगहों पर थोड़ी बहुत बारिश भी होने के अनुमान बताए जा रहे हैं। दोस्तों आप कौन से राज्य, शहर या गांव में रहते हैं? अगर राजस्थान के अलावा किसी अन्य राज्य से मौसम देख रहे हैं तो कमेंट करके जरूर बताना कौन से राज्य से मौसम वीडियो देख रहे हैं। और वहीं आपको बता दूं, राजस्थान के अधिकतर स्थानों पर बीते 24 घंटों के दौरान जो है तापमान में, रात के तापमान में गिरावट के साथ ही राजस्थान में काफी ज्यादा सर्दी रही है। मौसम विभाग ने जानकारी भी दी और मौसम विभाग के मुताबिक दोस्तों पिछले 24 घंटों के दौरान जो है कई जगहों पर पर्यटक जो है स्थल माउंट आबू में काफी ज्यादा मैदानी हिस्सों में और फलोदी में न्यूनतम तापमान काफी ज्यादा इन जगहों पर, यानी कि माउंट आबू और साथ में फलोदी में न्यूनतम तापमान काफी ज्यादा नीचे रिकॉर्ड किया गया। और वहीं भीलवाड़ा में 3.9 डिग्री, चूरू में 5, चित्तौड़गढ़ में 5.3, डबोक में 5.5, वनस्थली में, पिलानी में 6.6 डिग्री और अलवर में 7.5 डिग्री सेल्सियस, अजमेर में 7.8 डिग्री सेल्सियस, श्रीगंगानगर में 7.9 डिग्री सेल्सियस, करौली में 8.1 डिग्री सेल्सियस, धौलपुर में 8.1 डिग्री सेल्सियस और साथ में जोधपुर में 8.7 डिग्री सेल्सियस, जयपुर कोटा में 9.4 डिग्री सेल्सियस, सवाई माधोपुर में 9.5 डिग्री सेल्सियस और जैसलमेर में 9.6 डिग्री सेल्सियस ऐसा तापमान जो है कई जगहों पर रिकॉर्ड किया गया। यानी कि भारी से भारी ठंड का प्रकोप अभी भी रात के समय कई जगहों पर देखने को मिलने वाला है और अगले 24 से 48 घंटों के दौरान भारी से भारी मौसम बदलेगा। जी हाँ दोस्तों, अगले एक सप्ताह तक जो है कई जगहों पर बताया जा रहा है कि काफी ज्यादा मौसम ठंडा रह सकता है और राजस्थान के शेखाटी इलाकों में भी सर्दी का स्तंभ जो है पूरी तरह से जारी रहेगा। और बताया जा रहा है कि कई जगहों पर जो है तापमान गिरने वाला है। चूरू में भी काफी ज्यादा ठंडा देखने को मिल सकता है, जिससे धूप खिलने के बाद भी जो ठंड का असर बरकरार रहेगा, जिसके चलते लोगों को धूप से जो है गर्मी के कपड़े पहनने पड़ रहे हैं। मौसम विभाग की माने तो तापमान में गिरावट, सर्द हवाएं जो है अब थोड़े दिन ही रहेगी, उसके बाद दोस्तों गर्मी शुरू हो जाएगी। आपका क्या कहना है इसके ऊपर हमें कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और बताया जा रहा है कि दोस्तों बाड़मेर, जैसलमेर, फलोदी सहित अन्य जगहों पर जो है ना काफी ज्यादा तापमान में गिरावट दर्ज करने जा रही है। और बताया जा रहा है कि दोस्तों माउंट आबू में 3.6 रात के समय और साथ में पारा जो है जयपुर का 14.2, भीलवाड़ा में 8 के डिग्री करीब और साथ में 11.8 भी वनस्थली में और चित्तौड़गढ़ में 9.4, डबोक में 9.5, पाली में 11.6, करौली में 12.6, धौलपुर में 11.3, भरतपुर में 14.7, चूरू का 8.7 और श्रीगंगानगर का 10 डिग्री सेल्सियस, सीकर का 11.5 और साथ में बताया जा रहा है कि कई जगहों पर अधिक जो है ठंड देखने को मिल सकती है। फलोदी में 34.8, भरतपुर में 29.6, भीलवाड़ा में 30.1, चित्तौड़गढ़ में 31.4 और जैसलमेर में 32 डिग्री सेल्सियस और बाड़मेर में 33.9 डिग्री सेल्सियस और जयपुर का जो है 29.6 डिग्री सेल्सियस जो है तापमान कई जगहों पर दर्ज किया गया। और बताया जा रहा है कि दोस्तों पिछले कई दिनों से जो है पूरे के पूरे राजस्थान में जो है काफी ज्यादा मौसम में बदलाव रहा। कहीं पर धूप काफी हो गई तो कहीं आपको बता दूं बारिश और ओले भी देखने को मिले और कई जगहों पर सर्दी काफी ज्यादा देखने को मिली और हवाओं ने जो लोगों का जीना काफी ज्यादा जगहों पर जो है काफी तकलीफ के साथ जीना मुश्किल कर दिया। और बताया जा रहा है कि कई राज्यों में अलग अलग अंदाज में जो है मौसम का बदलाव देखने को मिलेगा। राजस्थान में मौसम में की बात करें तो यहाँ पर जो है कहीं कहीं पर मौसम में सामान्य तो कहीं पर सर्दी है।